बोले जैसी रहनी मेरी आह्लादनी शक्ति राधा रानी ने रही है वैसी रहनी मैं नहीं रह पाई। क्यों? अरे त्रेता के लक्ष्मण जी ने तो 14 वर्ष के लिए निद्रा का और नारी का परित्याग किया, पर द्वापर की राधा रानी ने 100 वर्ष तक निद्रा का परित्याग किया था। किशोरी जी 100 वर्ष तक सोई नहीं है और किशोरी जी 100 वर्ष तक गोविंद की स्मृति में रोई नहीं। भगवान को वचन दिया। तो ठाकुर जी क्या कहते हैं? मैं कलयुग में आऊंगा। बोले कैसे? प्रभु तो बन लिया, मैं प्रभु बनकर नहीं आऊंगा। तो बोले कलयुग में मैं राधा रानी के भाव में रहने के लिए श्री चैतन्य महाप्रभु बन जाऊंगा। वही भगवान कृष्ण इस कलयुग में श्री चैतन्य महाप्रभु के रूप में आए।